अस्सलाम वालेकुम। तो कहानी कुछ यूँ है कि भाई अभी जुम्मा वुम्मा पढ़ लिया है। जुम्मा मतलब बिरयानी, लेकिन आज बिरयानी नहीं थी, आज थी नहारी। हाँ, तो भाई जिस मकसद के लिए आप आए हो ये व्लॉग देखने, तो वो मकसद आपको हम दिखा देंगे। उससे पहले कुछ बात करनी है। कोरोना चल रहा है आजकल, आप सबको पता है। कोरोना तो सब बंद है, आज मार्केट भी बंद है। ऐसा लग रहा है भाई हमारे भाई कोरोना के बेस में आए, फिर कल भी पूरा दिन मार्केट बंद थी, आज भी पूरा दिन मार्केट है, और परसों आधा दिन बंद थी। तो मतलब भाई लग रहा है भाई आ गए हैं कोरोना के बेस में। तो फिल्म में वो मक्खी बन जाता लड़का, ऐसे ही कुछ हुआ शायद। खैर, तो अभी थोड़े टाइम पहले, महीने भर पुरानी बात है कि हम लोग गए थे भैया। आप लोगों ने ट्रेन में खाना खाया होगा, ट्रेन में आपको खाना सर्व करने वाले भी आएंगे, मगर ट्रेन खुद सर्व करने तो नहीं आई होगी ना। ऐसी एक जगह जो कराची में खुली है, शहीद मिलत रोड पे, तो वहाँ पे जाइए और ब्लॉग देखिए जिसके लिए आप आएँ। शहीद मिलत रोड पे है वो स्टेशन हाउस, लेकिन उससे पहले जाना है कज़नों को उठाने, मतलब कज़न्स, टू कज़न्स, तो कज़नों उर्दू में, कज़न्स को लेने जाना है दादी के। फिर वहाँ से चलेंगे हम स्टेशन हाउस। तो मिलते हैं आपसे दादी के घर पे या रास्ते में, या जहाँ भी हमसे मूड हो। आप तो हमारे अपने भाई लोग हैं, मिल सकते हैं हम कहीं भी, रास्ता, गली, मोहल्ला, खूब चाह। चलना नहीं है क्या? तैयार हो जाओ बेटा। किस गली जा रहे हैं अपना कोई ठिकाना नहीं अपना कोई ठिकाना नहीं हो गई। तो भाई कोरोना वोरोना चल रही है, तो हमने पहले खा लिया था। व्लॉग अब आ रहा है, तो तुम मत जाना रेस्टोरेंट पे, ज़रा अपनी केयर करो। मेरे सब्सक्राइबर हो तुम, तुम्हें कुछ हो गया तो मेरा को क्या होगा, मेरे चैनल पे व्यूज़ कैसे आएंगे, बस समझ जाओ। तो लग रहा है गाड़ी बुला रही है, क्योंकि सीटी बजा रही है। सही है भाई। गाड़ी बुला रही है सीटी बजा रही है। हाँ, तो आप लोग ने एक काम करना, जाके ना इतना एक्सपेंसिव मत समझना, से आप जाके खा सकते हो आराम से फैमिली के साथ। अपने लड़का लोग को मत लेके जाना, अपने कारकुनों को मत लेके जाना, वो कारकुन ऐसे होंगे, अगर आपने सोचा आप ट्रीट दोगे ना जाके वहाँ पे, तो आपकी कर देंगे वो। तो इसलिए हल्का हाथ रखना। बाकी फैमिली के जाते, फैमिली छू छू के खाती है, ओ माय गॉड डिसेंट सो, तो इसलिए आप ओके हो वहाँ पे। लेकिन अगर दोस्तों को लेके गए तो आपकी बजा देंगे, फिर एक्सपेंसिव हो जाएगा आपके लिए। सही है, तो मिलते हैं भाई, सही है अगले व्लॉग में। बिरयानी तो है नहीं, नहारी है, तो नहारी खाएंगे, नहारी फोड़ेंगे। सही है भाई, अल्लाह हाफिज। और हाँ, ये पूरा व्लॉग इस पे शूट हुआ है, iPhone 6s पे। ओके, फर्स्ट व्लॉग। अल्लाह हाफिज।